Hola. ଅଛି ଯେ କିନ୍ତୁ କଣ କରିବା ଅଛି ଯେ କିନ୍ତୁ କଣ ଅଛି ଯେ କିନ୍ତୁ ମିଠା କଣ କିଛି ଦହିଗଲାଣି ଦହି ବୁନ୍ଦି କରିଦେବି ଖାଇଦେବ ଆଉ କିଛି ପାପଡ଼ ଫଡ଼ କରିଛନ୍ତି ନା ବଳ ନାହିଁ ଖାଲିଆ ଲାଗିଲା ଖରା ପାଣି ମତେ ବସ୍ ରେ ଆମେ ପଳେଇ ଆସିଲୁ ଦି ଜଣ ମିଶିକି ହଁ ଟର୍ଣ୍ଣିଂ ପାଖରେ ଛାଡ଼ିଦେଲା ଧରୁଛି କଣ ହବ ତ ଖେଳୁଛୁ
चलो
పాలు కూడా వేసుకోవాలి.
చేయడానికి కూడా మనకి బాగా హెల్ప్ అవుతుంది. ఫస్ట్ ఒక మంచి టేస్ట్ ఆఫ్ ఫ్లేవర్ పాలు సమ్మదనం రెడీ కదా. యా ఓకే అయితే ఇప్పుడు ప్యాన్ కూడా రెడీ కాబట్టి నూనె వేసిన కొద్ది ఎర్ర కొంచెం ఆయిల్ వేసేసుకోవచ్చు. చాలా తక్కువ ఆయిల్ బటర్ ఏదైనా వేసుకోవచ్చు. ఆలివ్ ఆయిల్ కాబట్టి మనకి అది ఇలాంటి ప్యాన్ కేక్స్ చేసుకుంటున్నప్పుడు కొంచెం ఆ ఫ్లేవర్ అది రాకుండా కూడా ఉంటుంది. ఆయిల్ బటర్ కూడా మనం ప్లాన్ చేసుకోవచ్చు. హలో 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 మా ఫోన్ తీయదలా దాన్ని తెయ్యాటి హలో ఆయన ఎత్తవాడు హలో అలా కాయి కవిబే కవిచ్చే భలో అయి భలో అయి దేఖ ఆసిలు వ్యస్త కానీ బాగా అలవాటు అయిపోయింది. బట్ ఇంట్లో సింపుల్ గా ప్రిపేర్ చేసుకోవచ్చు అండ్ మన వెరైటీ
చూస్తూ ఉంటాము, యాక్నే రావడము, మెన్స్ట్రుయల్ సైకిల్ చాలా డిఫరెంట్.
అంటే ఇప్పుడు 21 డేస్ వస్తుంది అంటే మాత్రం అది కూడా కొంచెం మంచి చూసుకోవాలి. లేకపోతే 30 డేస్ టైం అంటే 25 to 35 వరకు మనకు పర్లేదు. ఆ ఇటు అసలు ఎక్కడన్నా అయితే మేము డాక్టర్ని కన్సల్ట్ చేస్తాం బెటర్. అప్పుడు మంచి ఉంటుంది. గైనాక్ ఎలాగో మనకు చెప్తూ ఉంటారు ఎలాంటి టెస్ట్ చేసుకోవాలి ఏంటి, దాన్ని బట్టి మనం ఫాలో అవ్వాలన్నమాట. మాదా రేగాలా ప్రెసిడెంట్ డాక్టర్ హరి ప్రసాద్ గారు
మధ్యాహ్నం 3 గంటలకు తిరిగి ఉదయం 11 గంటలకు. గర్భాశయ తీసి ఉండే వరకు బిడ్డలు పుట్టే అవకాశం తప్పకుండా. మూత్రంలో నురగ రావడానికి కారణం జ్వరానికి ముఖంపై ర్యాషెస్ ఏర్పడటానికి సంబంధం ఉంటుందా? ఇవే ప్రశ్నలు కాకుండా మరిన్ని ప్రశ్నలకు సమాధానాలు ఈ రోజు డాక్టర్ టీవీ జనరల్ హెల్త్ లో. డాక్టర్ జనరల్ హెల్త్ ఈ రోజు మధ్యాహ్నం 3:45 రాత్రి 7:45 తిరిగి ఉదయం 10:45 మీ ఈటీవీ లైఫ్ లో. అల్లం వెల్లుల్లి దాంట్లో మ్యాజిక్ అంటే పేస్ట్ వేసుకుని సెపరేట్ గా వేసుకుని
ల్యాండ్ వాటికి మాత్రం తెలుస్తున్నాయంటే నిజమే. సో సోయా బీన్స్ తోటి సింపుల్ గా కూడా టేస్టీగా కూడా చేసుకోవాలంటే చాలా మంచి రెసిపీ అండి. సో డెఫినెట్ గా ట్రై చేయండి. బచ్చలి కూర కాంబినేషన్ కూడా చాలా బాగా సెట్ అయింది అనమాట. ତମେ କହିଲ ମୁଁ ତୁ ଆସିଲା ବେଳକୁ କରି ରେଡି ରଖିଥିବି, ମୁଁ ଆଣିବି ଭଲ। ତମେ ସେତେବେଳେ ଘରେ କଣ କରୁଛ? ମଉସା କହିଲେ ଯାଇଥାନ୍ତେ, ତମେ ଗଲଣି ତାହେଲେ? ତମେ ତ ଘରେ ପୋଇଛ, ତମର କଣ କାମ ବା? ତମର ଭଲ କହୁଛ ଆଉ। హలో, ప్రతి ఒక్కరు కూడా ఒక్కొక్క చిరుధాన్యం గురించి తెలుసుకుంటూ దాని యొక్క వంటల గురించి కూడా తెలుసుకుంటున్నాం. ఈ ఎపిసోడ్ లో మనం మల్టీ మిలియన్ చిరుధాన్యం అంటే అన్ని రకాల అంటే ఒక రెండు మూడు రకాలు కలిసి వంటలు చూస్తున్నాం. ఎందుకంటే అప్పుడప్పుడు అలా నాలుగైదు మిల్లెట్స్ మిల్లెట్స్ కలపడం వల్ల ఒక దాంట్లో కొన్ని పోషకాలు ఉంటే ఒక దాంట్లో కొన్ని పోషకాలు ఉంటాయి. అది ఇట్లా నాలుగైదు కలిపినందు వల్ల అన్ని పోషకాలు అనేది సంపూర్ణంగా అందుతాయి. అది కాకుండా మామూలుగా మిల్లెట్స్ గ్లైసెమిక్ ఇండెక్స్ చాలా తగ్గింది. ఇలా నాలుగైదు కలిపినందు వల్ల ఇంకా గ్లైసెమిక్ ఇండెక్స్ తగ్గి మనకి చాలా మంచిది. ఎందుకంటే ఎస్పెషలీ డయాబెటిక్ వాళ్ళకి చాలా మంచిది. ఈరోజు మనం ఉపయోగించేటువంటి మిల్లెట్స్ ఒక సజ్జలు
யார் ஜார்ஜ்? தான் போன்ட்டு இதெல்லாம் தான் போன்ட்டு இதெல்லாம் டியே நான் போன்ட்டு தியா டியே ஜல்தி தியா அரே ହଁ ବାପା ବାପା ଆଉ କ'ଣ କରିବି ଗୋଟେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲି ଶୁଣ ଫୋନ୍ କର ଫୋନ୍ କର ଆମେ ଜଲ୍ଦି ଫୋନ୍ କର ଜଲ୍ଦି କର ବାପାଙ୍କୁ ଆରେ ଜଲ୍ଦି କର
ଯେ ଫୋନ କର ଫୋନ କର ଆସି ଏବେ ଏବେ କର ଏବେ କର ଜଲ୍ଦି କର ଏବେ ଉଠା ଉଠା ଏବେ କର ମତେ କରିଦଉଛନ୍ତି ହେ ମୋ ନା ଉଠୁଛି ନା କଟୁଛି କିଛି ହଉନି ରୁହ ମୁଁ ତମକୁ କହିବି ତ ସେତେବେଳେ କରିବ ଏବେ କର ଜଲ୍ଦି କର ଏବେ ଜଲ୍ଦି କର ଏବେ ଲଗା ଏବେ ତମେ ଲଗା ଜଲ୍ଦି ତମେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଲଗାଉନ କାଟିକି ଆଉ ଥରେ ଲଗାଅ କାଟିକି ଲଗାଅ ଆଉ ଥରେ ଫୋନଟା ହ୍ୟାଲୋ ହଁ କୁହ କଣ ହେଲା କଣ ନା ନା କାଲିଠୁ ଯିବି ଆଜି ନାଇଁ ନା ନା କଣ ଉସି କେତେ ସାକ୍ଷୀ ତ କରୁଛି ବହୁତ ସାକ୍ଷୀ ତ କରୁଛି ଓ ଆପଣ ଦୁଃଖ କି ଚା
କଣ ଭଲ ପଡୁଛି? ତ କଷ୍ଟ ପଡୁଛି ମୋ ପାଇଁ, कौन है ला? अबे कारने के वो नहीं लोड आउट रे ये जरी तो शुक्र उसका असली काम कर रहे हो
हाँ ले ले करने के जैसे कि लक्स कोजी के दो पीस खरीदने पर मिलेगा एक डबल बॉक्स सेट बिल्कुल फ्री। लक्स कोजी सुनो अपने दिल की। तेरे बाल इतने सिल्की सिल्की कैसे? अखरोट बालों के लिए बहुत अच्छा है, वो तो मैं भी खाती हूँ, पर ऐसे सिल्की बालों के लिए अखरोट सिर्फ खाना नहीं, बालों को डायरेक्ट फिलाना पड़ता है।
और एक चौथाई मॉइस्चराइजिंग मिल्क। ये बालों को अंदर से पोषण देकर उनका गिरना 98% तक कम करें। अब बाल जो दिखे घने फिर से, क्योंकि डव से बेहतर हेयर फॉल सुरक्षा कहीं नहीं। अब पाएंगे डव सिर्फ 55 रुपए में। मुहे खुल्ली पा राजा बोले 5 स्क्वाड ओले लो जगरो ले आ रहे। तीन बड़ी खबरें जिस पर नजर हमारी नजर बनी रहेगी। शालीन बाग यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर वार्ताकार आज दूसरे दौर की बातचीत के लिए पहुंचेंगे और प्रदर्शनकारियों को समझाने की कोशिश करेंगे। तो वहीं आज शाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मध्य ट्रस्ट से मिलने वाले थे, बैठक यहाँ पर करेंगे। मध्य निर्माण की तारीख को लेकर आज कोई फैसला यहाँ पर सामने आ सकता है। और इस बीच निर्भया केस में जो दोषी है उनके वकील डीटा स्पॉट
दूसरे दौर की बातचीत करेंगे। कल पहले दौर की बातचीत हुई थी लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला था। सीए वापस लिए बगैर प्रदर्शनकारी सड़क से हटने के लिए तैयार नहीं है और इसीलिए आज दूसरे दिन के वार्ताकार यहाँ पर पहुंचेंगे और समझाने की कोशिश रहेगी प्रदर्शनकारियों को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहा गया है कि बातचीत से यहाँ पर हल निकाला जाए। लेकिन जो प्रदर्शनकारी है वो लगातार इस बात पर अड़े हुए हैं कि सीए वापस लिया जाए, इसी के बाद ही वो प्रदर्शन को खत्म करेंगे। और जामिया मिलिया में 15 दिसंबर 2019 को क्या हुआ इसे लेकर कई तस्वीरें सामने आ चुकी है और हर तस्वीर की अपनी अपनी कहानी है। हमारे पास जामिया की 28 सीसीटीवी की तस्वीरें हैं और इन तस्वीरों से साफ पता चलता है कि दिल्ली पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े, लाठियां भाजी तो छात्र भी पत्थर फेंकने में पीछे नहीं रहे। इधर पुलिस ने जामिया के 10 घायल छात्रों को नोटिस भेजा है, 5 छात्र थाने पहुंच गए हैं जिससे पूछताछ हो रही है। जामिया का सच, पत्थर तोड़ते जामिया के छात्र, पत्थर फेंकते जामिया के छात्र, उधर से आंसू गैस इधर से पत्थर। 15 दिसंबर 2019 को जामिया में क्या हुआ इसकी पूरी वानगी बताने वाले कई और वीडियो सामने आई है। आज तक के पास 28 सीसीटीवी की मेगा एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं जो ये बताती है कि जामिया के छात्रों ने पुलिस पर पत्थरबाजी में कोई कसर नहीं छोड़ी। शाम 6:29 जगह लाइब्रेरी का मेन एंट्री गेट, ये वही जगह है जिसके बारे में पुलिस का आरोप है कि छात्र पत्थरबाजी करके यही छिपे थे। नई सीसीटीवी तस्वीरों में गेट से सैकड़ों छात्र अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं तो बाहर खड़े छात्र लगातार पत्थरबाजी करते दिखाई दे रहे हैं। शाम 6:20 जगह जामिया कैंपस, जामिया कैंपस का ये वही हिस्सा है जहां जाकिर हुसैन लाइब्रेरी है। इसी लाइब्रेरी में घुसकर दिल्ली पुलिस ने छात्रों की पिटाई की थी। लेकिन अब इन तस्वीरों को देखिए, बड़ा सा पत्थर तोड़ रही है और फिर पुलिस टीम पर पत्थरों की बारिश कर रही है। लड़के गोले उठाकर पुलिस पर वापस फेंक रहे हैं। हमारे पास ऐसे तमाम वीडियो है जिनमें कहते पर पत्थर बरसाते देखा जा सकता है। हमने आपको वो वीडियो भी दिखाया है जिसमें पुलिस ने लाइब्रेरी में घुसकर छात्रों पर लाठियां बरसाई। जैसे जैसे नई तस्वीरें आ रही है 15 दिसंबर की शाम का सच सामने आ रहा है। और दिल्ली में यूपी भवन के बाहर हंगामा बढ़ गया है। जामिया को एडमिशन कंपनी के लोग यूपी के डॉक्टर कपिल खान की गिरफ्तारी के विरोध में धरना देने लगे हैं और दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को इस बीच हटाने की कोशिश की तो हंगामा हो गया। बता दें कि डॉक्टर कपिल पर भड़काऊ बयान देने का आरोप है। कपिल पर यूपी सरकार NSA भी लगा चुकी है और इसी के खिलाफ यहाँ पर प्रदर्शन इन लोगों की तरफ से किया गया यूपी भवन के बाहर, जहाँ पर पुलिस के साथ भी उनकी झड़प होती नजर आई। और नागरिकता कानून के खिलाफ चल रहे प्रदर्शन स्थल पर ही एक जोड़ा शादी के बंधन में बंध गया। रेशमा और अब्दुल कलाम ने धरना स्थल पर ही निकाह कर दिया।
अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास ने कहा है कि 2-3 महीने पर निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। रामधन मुनि का दिव्य भव्य मंदिर जो है शिलाएं रखी हुई है बहुत पहले से, उन सारी शिलाओं को ला करके दिव्य भव्य मंदिर का निर्माण शीघ्र ही प्रारंभ हो जाएगा। मोदी जी और योगी जी के सामने हीलिंग से दिया रहे दिव्य भव्य मंदिर का निर्माण होगा और ज्यादा विलंब नहीं, शिलाएं पहले से रखी है उन्हीं शिलाओं को लगा दिया जाएगा और बाकी की जो शिलाएं कम पड़ेगी और मुका दी जाएगी और मंदिर के निर्माण में ज्यादा देर नहीं है। एक और मोदी एक और योगी अब नहीं बनेगा तो कब बनेगा। तो एक और जहां मंदिर मस्जिद और हिंदू मुस्लिम का विवाद चल रहा है तो दूसरी ओर लिंगायत मठ ने एक मिसाल पेश की है। लिंगायत मठ ने परंपराओं से अलग एक मुस्लिम युवक को जाओ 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 पुरोहित बनाने का फैसला किया है। लिंगायत मठ कर्नाटक के गडक जिले में है जहाँ पर 33 साल के दीवान शरीफ रहमान साहब मुल्ला 26 फरवरी को प्रधान पुरोहित पद पर ग्रहण करेंगे। दीवान शरीफ बचपन से ही 12वीं सदी के सुधारक बसवेश्वर की शिक्षाओं से प्रभावित थे। कम से कम 1 लाख लोग जरूर यहाँ पर मौजूद रहेंगे। अहमदाबाद के म्यूनिसिपल कमिश्नर विजय नेहरा ने यह साफ किया है। बता दें कि ट्रंप ने कल कहा था कि 70 लाख लोग स्वागत के लिए मौजूद रहेंगे। इस बीच भारत ने अमेरिका से 24 मल्टी रोल हेलीकॉप्टर खरीदने का फैसला किया है। ट्रंप के दौरे से पहले कल सुरक्षा से जुड़ी कैबिनेट कमेटी ने यह फैसला लिया है। 24 तारीख को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत के दौरे पर आ रहे हैं। अनोखे अंदाज में ट्रंप की इस बात की तैयारियां विदेश मंत्रालय की तरफ से इसको लेकर एक वीडियो भी जारी किया गया है। किधर किधर तबा गला सब सफा ही गले खबर भोपाल से जहां पर आईपीएस सर्विस मीट के दौरान हादसा हो गया।
एक झील में नाव पलटने की खबर है। हादसे के वक्त नाव में कुछ आदमी सबसर मौजूद थे। गरिमत ये रही कि सभी ने गाड़ी गोटे थी गोटे सी गाड़ी बढ़िया है। अरे मत मिल गया नया ले।
गाड़ी आई ला गाड़ी गाड़ी बट जाटे कला अरे मजरी ओटे सब सफा अरे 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 मजरी हां पूरा लट्टी दिया हम अरे बट सारा मुजी भी खाइबे को कौन कौन आई छी बबाल बबाल जित सच मोर गोटे किल चला जावा ये नहीं कंप्लीट 4x स्कोप गोटे अछे ଗୋଟେ 4x କପ୍ ଅଛି ଠିକ ତ ଆସି ପଶିଲେ ଆରେ ମୋ ପାଖରେ ଏବେ ବାଡ଼େଇଦେଲା ଠିକ ଯା ମ ଗାଡ଼ି ନୁହେଁ ड्रॉप पे चलो ओ ରୋଜା ମୁଁ ଦେଇନି ରୋଜା ମୁଁ ନେଇନି ଗାଡ଼ି ଦେଖା ନେଇ ରାହା ହଁ ସେ ଗାଡ଼ି ଅଛି ଆଗରେ ଗୋଟେ ପତାରେ ଥିବେ ବୋଧେ ଅଛନ୍ତି ଲୋକ ଲୋକ ଆଗରେ
ଏଇଟା ବଗି ଅଛି ରା ବଗିରେ ଯିବା ଜାଣିଥିବେ ନା ନା ମୋଟ ନେଇଯା ନେଇଯା ଖାଇଲା ଆଇଲା ଖାଇଲା ଖାଇଲା ପଥର ପଛରେ ଅଛି ହଁ ହଁ ଏଇ ପଥର ପଛରେ ଆଇଲା କି ଗୋଟେ ଖାଇଦେ
गाड़ी पाखे जन अच्छी फुटा गाड़ी पाखे गाड़ी नैनी फुटी जा चल चल नहीं चल नहीं चल चल जल्दी हम पैकेज ऑनर छे हाँ सही अच्छे पत्थर पचर या छोटा किल कर दीजिए ना या
हेलो গাছ গোটে দেখলাম মতো তোমার পুরো ঝেড়ে বলিনি তোমার বি রেকর্ডিং হবে তোমার বাপাকে পঠা হবে মু কোন ভুল কাম করছি যে মোর পক্ষে পঠে দেব কোন দেখি কি যাইবে আ